आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अगर आप बोटिम ऐप का यूज़ करते हैं और उसमें अगर आपको साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, वॉइस की प्रॉब्लम आ रही है, तो इन प्रॉब्लम्स को आप कैसे फिक्स करोगे। तो इस वीडियो को आप यहाँ पे पूरा ज़रूर देखिए। तो काफ़ी सारे लोगों को बोटिम ऐप के थ्रू प्रॉब्लम आती है। जब वो कॉल करते हैं किसी को तो उनकी कॉल लग तो जाती है, बाकी साउंड की इशू आ जाती है, साउंड सही से नहीं आ पाता है। ठीक है, तो इस प्रॉब्लम का इस वीडियो में सोल्यूशन बताएंगे, कुछ तरीके आपको बताएंगे जिसे आप फॉलो करके अपने प्रॉब्लम यहाँ से हटा सकते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है आपको, यहाँ पे आप फ़ोन की सेटिंग ओपन करनी है आपको। और सेटिंग ओपन करने से भी पहले आपको ध्यान में रखना है कि आपके फ़ोन का वॉल्यूम जो है सही होना चाहिए। यहाँ पे जैसे हम यहाँ पे वॉल्यूम इंक्रीज मतलब हमारा जो पावर बटन के जस्ट बगल में ही हमें वॉल्यूम की देखने को मिलती है, तो उस वॉल्यूम की को आपको दबाकर आपका वॉइस इंक्रीज करना है। और दूसरा कोई भी एप्लीकेशन आपको रन नहीं करना जब आप बोटिम का यूज़ करेंगे। तो ये आपको सबसे पहले करना है, इसी से आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। ठीक है, सिंगल बोटिम यूज़ करना है, दूसरा ऐप उसके साथ नहीं चलाना है। बाकी अगर प्रॉब्लम फिक्स नहीं होती तो सेटिंग खोलिए, उसके बाद ऐप्स के ऊपर क्लिक करना है आपको यहाँ पे। और यहाँ पे आपको बोटिम ऐप को ओपन करना है। अब यहाँ पे पहले आपको इसका जो है परमिशन के ऊपर जाना है। और यहाँ पे देखिए माइक्रोफोन लिखा है, तो इस परमिशन को आपको यहाँ पे अलाउ कर देना है। और माइक्रोफोन के साथ साथ यहाँ पे देखिए काफ़ी सारी परमिशन है, जैसे फिजिकल एक्टिविटीज़ लिखा आ रहा है। ठीक है, तो आपको इसे भी अलाउ कर देना है। ये आपके फ़ोन में डोंट अलाउ होगा, तो इसे भी आपको एक बार अलाउ कर देना है। ठीक है, फिजिकल एक्टिविटी को आपको, या फिर यहाँ पे जो जो परमिशन मांगी जा रही है वो सबको इनेबल कर दीजिए, कोई भी प्रॉब्लम या फिर कोई भी दिक्कत नहीं है। ठीक है, इसके बाद एक बार फिर से अपने बोटिम ऐप के अंदर जाइए। जो भी चीज़ें आप कर रहे थे, साउंड वॉइस आ रही है या नहीं वो चेक कीजिए। अगर नहीं आती है देन आपको फिर से वही जाना है सेटिंग में, और ऐप्स के अंदर जाकर बोटिम ऐप का डाटा यहाँ से क्लियर करना है। ठीक है, स्टोरेज के अंदर आपको जाना है, यहाँ पे स्टोरेज के ऊपर क्लिक कीजिए और क्लियर डाटा यहाँ से आपको इसका एप्लीकेशन का एक बार कर देना है। ठीक है, इसके बाद आप फिर से जो है ट्राई कीजिए, आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। अगर नहीं होती तो प्ले स्टोर खोलिए, यहाँ पे आपको बोटिम सर्च करना है। और यहाँ पे जैसे हम बोटिम सर्च करते हैं, यहाँ पे एप्लीकेशन आ जाएगा। यहाँ पे देखिए अपडेट लिखा आ रहा है, अपडेट करने के लिए बोला जा रहा है। तो बस एक बार आप अपडेट करवा लीजिए, आपकी जो प्रॉब्लम है यहाँ पे फिक्स हो जाएगी।